बांग्लादेश में जो मंदिर तोड़ा गया है उसका थोड़ा सा इतिहास जान लेते हैं। मैं बहुत पहले नहीं जाऊंगा, मैं सिर्फ 1971 की बात करूंगा। जब बांग्लादेश बन रहा था तब भुखमरी से गुजर रहा था बांग्लादेश। तब इस्कॉन के जो अनुयायी थे, पंडित रविशंकर जो बहुत बड़े म्यूजिशियन रहे हैं, और उनके मित्र जॉर्ज हैरिसन, उन्होंने बांग्लादेश की मदद के लिए न्यूयॉर्क में सेव बांग्लादेश नाम से कॉन्सर्ट किया था। उनके कॉन्सर्ट से $2.5 लाख जुटाए गए और वो सारे पैसे इस्कॉन की संस्था को भेजे गए, जिन्होंने कई महीनों तक हर उस बांग्लादेशी को खाना खिलाया जो भूखा था। और इसी संस्था ने 2 महीनों तक पूरी मेहनत से पूरे वर्ल्ड से $25 लाख जुटाए, जिससे कई महीनों तक बांग्लादेशियों की मदद की गई। आज उसी संस्था का ये मंदिर तोड़ा गया है।